इन टीवी डिबेट्स का मकसद क्या है? समाधान ढूंढना या सिर्फ शोर करना? एक एंकर, 4-5 गेस्ट, वो भी सब एक साथ बोलते हैं। अगर कोई सवाल पूछा जाता है तो जवाब कोई नहीं देता। किसी भी मुद्दे को उठा के देख लीजिए, हर जगह बस शोर होता है और मुद्दा। अंत में दर्शक सोचते रह जाते हैं, मुद्दा क्या था? आपके हिसाब से इन टीवी डिबेट से कुछ सॉल्व होता है क्या?